अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको दायमी नज़ले के 5 इलाज बताऊंगी जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह आपका नज़ला ठीक हो जाएगा। पहले इलाज की तरफ चलते हैं। 30 दिन तक रोजाना नाश्ते के 2 घंटे बाद मछली का तेल आधा चम्मच पिए तो सर्दियों में रात को भी मजीद आधा चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं। मछली के तेल में ओमेगा 3S है, विटामिन ए और डी है जो आपकी हार्ट हेल्थ, स्किन, आपकी मेंटल हेल्थ सबके लिए बहुत ही फायदेमंद है। अगर बच्चों को बार बार नज़ला हो रहा है तो मछली का तेल 3-3 कतरे दिन में एक बार 30 दिन तक इस्तेमाल करें। इससे भी इंशाल्लाह बच्चों को जो दायमी नज़ला हो रहा है, जो बार बार आ रहा है, वो ठीक हो जाएगा। तीसरा इलाज ये है कि रोजाना रात को मुट्ठी भर भुने हुए चने छिलके समेत खाने हैं और फिर 1 घंटे तक पानी या चाय ना पिए। ये भी दायमी नज़ले के लिए बहुत ही मुफीद होता है। चौथा इलाज ये है कि नाक से गहरी गहरी सांस लीजिए, यानी कि सुबह के टाइम आपने एक एक्सरसाइज के तौर पर नाक से गहरी गहरी सांस लेनी है। पांचवा कि हर वजू में रोजाना नाक में 3 बार जोर जोर से पानी चढ़ाना है, बहुत ही मुफीद है। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए। शुक्रिया।